भारत की सबसे लंबी ट्रेन कौन सी है? ये ट्रेन इतनी लंबी है कि इसको एक रेलवे स्टेशन को पार करने में 4 मिनट का टाइम लगता है। इस ट्रेन को खींचने के लिए कितने इंजन की जरूरत पड़ती है, चलिए जानते हैं। भारतीय रेल ने 15 अगस्त 2022 को एक मालगाड़ी लॉन्च की जिसका नाम था सुपर वासुकी ट्रेन। ये ट्रेन 3.5 किलोमीटर लंबी है जिसमें 295 बोगी है। इस ट्रेन को पहली बार छत्तीसगढ़ के कोरबा से नागपुर तक चलाया गया। इस एक ट्रेन में 27,000 टन कोयला ले जाया गया। सुपर वासुकी ट्रेन को 267 किलोमीटर का सफर तय करने में 11 घंटे और 20 मिनट का टाइम लगा। इस मालगाड़ी को खींचने के लिए 6 इंजन की जरूरत पड़ती है।